वो बात बिल्कुल सही है यार कि दुनिया हमारे लिए नहीं बनी है। इस दुनिया को चाहिए तेज तर्रार और चालाक लोग। हम ठहरे सीधे साधे और आम लोग। कभी कभी लगता है कि इस दुनिया के सामने कम से कम हमारी तो नहीं चलेगी। ये दुनिया जैसी है, हम जैसे लोगों की यहाँ दाल नहीं गलेगी।